हेलो गाइस, मेरा नाम है तरुण और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ टाटा टियागो के इंजन की आवाज़ के बारे में कि इसका इंजन कितनी आवाज़ करता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसका इंजन दिखा देता हूँ कि इसका इंजन है कैसा। तो इसके अंदर हमें मिलता है 3 सिलेंडर का 1.2 लीटर का इंजन। तो चलिए बाकी बातें हम कार के अंदर चल के करते हैं। तो दोस्तों एक फ़ीचर और बताना चाहूँगा। जैसे ना हम मान लो भीड़ भड़ाके में खड़े होते हैं ना, जैसे हमने अनलॉक दबाया तो उसके ORVM अनफोल्ड हो जाते हैं। और कई बार भीड़ हो तो मान लो अगर आपको ना खोलना हो तो इसमें ऐसा होता है कि आप एक बार की को लॉक करो फिर अनलॉक करो, इसके ORVM मतलब अनफोल्ड नहीं होते। दोबारा करके दिखाता हूँ। तो आप समझ गए होंगे। तो यार वो मतलब ना एक बार ढंग से नहीं हो पाया था। मैं कहना ये चाह रहा था, मान लो जैसे आप गाड़ी के ORVM खोलते हो तो ये ना ORVM अनफोल्ड हो जाते हैं। तो यार कई बार ना ऐसे होता है कि हम भीड़ में खड़ी कर रहे हैं तो ORVM अनफोल्ड नहीं करने हमें। तो ना आप एक बार लॉक का बटन दबाओ और फिर अनलॉक का दबाओ तो लॉक खुल जाएंगे और ORVM लॉक वो फोल्ड ही रहेंगे। ये बता रहा था। तो आज की इस वीडियो के मेन टॉपिक पे आता हूँ मैं, इसकी इंजन आवाज़ कैसी है। सबसे पहले तो ये टॉपिक है। दूसरी कि ये गेयर नो वाइब्रेट करते हैं नहीं। तीसरी बात है भाई पावर कैसी है। तो यार पावर के ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, ऐसे तो मैं बता नहीं सकता। मैं आपको ईच गियर की टॉप स्पीड दिखा दूंगा, आपको अंदाज़ा लग जाएगा पावर का। ठीक है। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दिखा देता हूँ मैं आपको कि गियर वाइब्रेट करते हैं नहीं। देखो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। 1667 किलोमीटर चली है कार अभी तक। बिल्कुल नई कार है, BS6 है, टॉप मॉडल है। आप कहीं कहेंगे AC चला के वाइब्रेट करेगा, AC चला दिया। ये देखो। फुल आवाज़ में भी कोई वाइब्रेशन नहीं है। बाहर चल के दिखाता हूँ आपको गाड़ी की आवाज़। दोस्तों मेरे हिसाब से कोई ज़्यादा आवाज़ नहीं है क्योंकि AC भी ऑन था कार का जब इतनी आवाज़ आ रही है। मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा आवाज़ है इस कार। तो कंक्लूजन ये आता है यार, कहीं ना यूँ पूछते हैं भाई वो नियोस का इंजन काफ़ी रिफाइंड है। तो इससे पहले ना मैं i10 ऑन करता था 2012 मॉडल। तो यार हल्का फुल्का फ़र्क है, इतना फ़र्क नहीं है पावर वगैरह में, किसी में भी इतना फ़र्क नहीं है कि दिन रात का फ़र्क हो। जब से ये BS6 टियागो आई है ना, पहले होता था 15-20 का फ़र्क और अब रह गया यार 18 से 19-20 का फ़र्क। इतना फ़र्क रह गया बस। और ये इंजन यार इतना रिफाइंड है, मतलब आप ना आंख बंद करके टियागो ले लो अगर मेरे पे भरोसा करते हो तो। बाकी वहम का तो कोई इलाज नहीं है। 3 सिलेंडर इंजन सफिशिएंट है। अब आपको पहले ही पता है कि आप किस लेवल की कार ले रहे हो और जिस इस फीचर मतलब इस बजट में जो ये कार ऑफर करती है वो और कोई कार ऑफर कर भी नहीं सकती आपको। सेफ्टी वाइज यार किसी भी वाइज देख लो, इंजन बिल्कुल सफिशिएंट है। अगली वीडियो में मैं इसका पावर टेस्ट दिखाऊंगा ना तो आप भी कहोगे भाई सही है पावर भी इसकी। तो आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो का मेन मोटिव तो यूँ था भाई इंजन की साउंड। इसकी इंजन की साउंड अगर कैमरा जज ना कर पाए और रियल लाइफ में कितनी बताऊँ, मारुति के इंजन से, पेट्रोल वाले इंजन से थोड़ी सी ज़्यादा। या फिर आपने वो देखा hyundai का बिल्कुल रिफाइंड जो डीजल इंजन होता है उससे थोड़ी सी कम कह लो। तो मैं होप करता हूँ कि आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना दोस्तों। थैंक यू।